अस्सलामुअलैकुम फर्स्ट ग्रेड के प्यारे प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम आपकी इंग्लिश टेक्स्ट बुक से डबल ओ वाले साउंड्स को पढ़ेंगे। इसके अलावा कुछ ऐसे वर्ड्स भी हैं जिनके अंदर एल आता है, लेकिन एल का साउंड हम प्रोड्यूस नहीं करते हैं। आप अपनी टेक्स्ट बुक पेज नंबर 40 पे ओपन करेंगे और आप देख रहे हैं यहाँ पे दो वर्ड्स जो है रेड में उनने हाईलाइट किए हैं। एक तो है BOOK बुक एंड COOK कुक। तो देखिए, ये जो डबल ओ वाले यहाँ पे वर्ड्स हैं, इनको हमने लंबा नहीं करना है और जो साउंड है वो ऊ की निकलती है। इसके अलावा कुछ ऐसे वर्ड्स हम देखेंगे यहाँ पे जहाँ पे हमें एक लेटर जो है उसको साइलेंट रखना है। अभी हम देखेंगे, आइए हम यहाँ से शुरू करते हैं। ये देखिए, फिर से लिखा है BOOK बुक। फिर नीचे देखें HOOK हुक, COOK कुक, LOOK लुक। सिमिलरली दूसरे रो में देखें FOOT फुट। अब देखिए, यही साउंड यहां से भी निकलता है PUT पुट। अब यहां पे थोड़ा लंबा करना है, WOOL वूल, FULL फुल। अब यहां पे जो L बीच में है, इसका साउंड प्रोड्यूस नहीं होता, इसको लिखा जाता है लेकिन इसकी आवाज जो है वो नहीं निकाली जाती है। COULD कुल्ड नहीं पढ़ना है, बल्कि यूं समझ लीजिए जैसे L है नहीं वहां पे, तो हम इसको कुड पढ़ेंगे। इसी तरह SHOULD, फिर L का साउंड प्रोड्यूस नहीं होगा, सीधा U D से टकराएगा तो SH का साउंड देता, आपको पता है। और फिर OUD जो है, इसकी आवाज निकलेगी, L का जो साउंड है वो नहीं निकलेगा। तो इसको हम पढ़ेंगे SHOULD शुड। इसी तरह से WOOD वुड, यहां पे था WOOL, इसको थोड़ा लंबा पढ़ना था वूल, और यहां पे इसको शॉर्ट पढ़ना है वुड। और इसी तरह से GOOD गुड। लेट अस रिवाइज इट वंस अगेन। अब आप देख लीजिए, यहां पे दो बार ओ है, तो हम ओ के बजाय हम डबल ओ पढ़ेंगे, ठीक है। BOOK बुक, HOOK हुक, COOK कुक, LOOK लुक। इसी तरह FOOT फुट, PUT पुट, WOOL वूल, FULL फुल, COULD कुड, SHOULD शुड, WOOD would, GOOD good. Now let us learn and repeat. PUT put, LOOK look, SHOOK shook, FOOT foot, COOK cook, BOOK book, FULL full, NOOK nook, WOOL wool, TOOK took, BULL bull। अब आगे अगर हम देखें तो यहाँ पे कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनको शॉर्ट के बजाय हमें लंबा करना है। जैसे ROOM, इसको रूम नहीं पढ़ेंगे, हम रूम पढ़ेंगे। एंड BROOM ब्रूम। इसी तरह से कुछ यहाँ पे है BOOM बूम, MOON मून, NOON नून, SPOON स्पून, COOL cool,
FOOL, fool, TOOL, tool, SCHOOL, school, USE, यहाँ SZ का साउंड देता है तो U का ही साउंड देता है तो यूज, USE, यूज। FUSE, देखिए यहाँ USE, यूज, F लगा दो फ का साउंड तो फ्यूज। TUBE, ट्यूब। CUTE, क्यूट। MUTE, म्यूट। CUBE, क्यूब। Let us revise. Boom, moon, noon, spoon, cool, fool, tool, school, use, fuse, tube, cute, mute, cube. Learn and repeat. Here, moon, rule, tune, soon, root, loom, cool, shoot, broom, tool, food, whom। देखिए WHOM, W remain silent here, H का साउंड निकलता है। W is written but its sound is not produced, यानी W को लिखा जाता है लेकिन इसका साउंड जो है वो हमें प्रोड्यूस नहीं करना है तो WHOM, whom। देन fool, room and mule। आप इसको पेज नंबर जो है 40 और 41 इसको आप अच्छे से घर में टेक्स्ट बुक में देखें तो इंशाल्लाह इसको रिकैप्चुलेट करेंगे नेक्स्ट क्लास में और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।